चटाक से गलती में धरा गई। हाँ जी। चटाक से गलती में धराई बड़ाई। ये अपने बड़ाई करने लगा है कि हम राष्ट्रपति अगर घूस ना लेस तो उनका से बेसी कमाई बहुत बतलाइए। राष्ट्रपति एक संवैधानिक पद है, संवैधानिक पद है, वहां घूस चलता ही नहीं है। अगर चलता होता तो भारत में कोई बतला दे कि किसी राष्ट्रपति ने घूस लेते हुए पकड़ा गया है। सबसे ऊंचा पद है संविधान का। हाँ जी। और उस पद को आप कह रहे हैं कि घूस न ले तो हम उनसे ज्यादा कमाते हैं। पॉइंट को नोट किया गया। हाँ जी। दूसरी बात, भाई अरे करा कौन छोड़ी कुकुर। हाँ। दूसरा बात पे कहले हैं फिर भाई कि हम कमलेश देहाती अजीत हलचल कुल व्यासों की शिकायत करता है। कहले जी उ लोग आई तो लोग के वोट देने का अधिकार नहीं खेला के कहला है ये सब सुन ले। हां जी ये क्या नियम है लिखे कहने के जब भी बाकी मना करते हैं। हां जी हम एक अच्छा हम के व्यास की शिकायत करिए ना तेरे नाम पे कोई नहीं है। हां जी कि तेरे नाम बूढ़ा के जोड़ी के लगा तो लोगों प्रचार में आई रहे कि तेरे नाम लहरी और बूढ़ा सिंह व्यास के प्रोग्राम है तो बोला तो हमको ये सेटिंग बढ़िया नहीं थे। आवाज में आवाज सेट करे के चाहे। हाँ। जैसे हमारे कमलेश देहाती अजीत हलचल के आवाज सेट करेला जे लोग के जोड़ी बनल बिया तुहार हमारा आवाज सेट करेला तो हमार तहर जोड़ी बनल बिया। अब बूढ़ा व्यास के तेरे नाम लहरी के सेटे लिखे ये बात सुरेश तिवारी संग सेट हो जाए बूढ़ा के अगर तेरे नाम संग लिखे महाराज कोनो को लाज लजाए लगा नहीं जाकर देख के। हम 8 प्रकार के झाल बजा के सुनौनी है अपन कला दिखौनी है। हम हुरका बजा के सुनौनी है गा के दिखौनी है तो वहाँ अपन कला दिखौनी है। व्यास की विशेषता है ये अपन व्यास विशेषता दिखौनी है। अब ये और एक आध बात यंत्र बजाओ के बाद तो तू शिकायत करता कि व्यास ढोल बजाई व्यास झाल बजाई। राम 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 ये हमनी के नारदी विधा के गायकी करे ले जा आ तू लागत है मन्ना डे मोहम्मद रफी लता के पद वो गायकी ना होई ये हमनी के विधा जन हो तो नारदी विधा हो। एकर में व्यास हर चीज अपन दिखा सकेला हर कला के दिखा सकेला उनका में हमनी में तुलने ना हो। वो लोग दोसर विधा हमनी के दोसर विधा है। हेलो बहुत टोन बना के बाकी कौन का आदमी बोली नू तो कर औकर चिन्हा जाना देहाती जी कुकुर भूख दिनू तो कर नसल चिन्हा ये हमने ठीक करके कुकुर को स्वयं कहले कि हे प्रभु अगला जन्म में हम कुकुर बनी थी तो हम कहले कि बने कने खे तो कुकुर बाड़ो ये हवा ऐसे हम कहने कि कुकुर तो बाड़ो बने कने खे कुकुरे बने है थोड़ी जाए बहुत दिन का लड़का है। अब फिर कौन सिंह के गीत गावे लगल हम कहूँ कि तू अपन गीत गावा का गावत रहा के कौन सिंह लगे कौन सिंह के गीत ना हो मुन्ना सर में के बैठल बड़ा याद के गीत ना हो। बहुत पहले के कव्वाल हो हुआ अब केकर गावल ही होने खजा ना शंकर कव्वाल के गावल हो। बम्बई वाले शंकर कव्वाल ने गाया था कि दोनों मशहूर हुए। हेलो तन बउआ तन टोन बना कर उनकर गवाला कौन से के तन देखी हमरे मुन्ना बाबू चले दोनों मशहूर हुए आज के जमाने आज के जमाने दोनों
परेशान है टोन बना दो मेरे माइक में हमारे क्या बोले है अब तक माना तो माइक में गाने का जेने गाना का वजह ये जोड़ी सलामत रहो आजीवन बना रहो जेकर फैन भाई हमारे बहादुर सिंह से खूब हुई चलने कला के कलाकार कर पहचान जाने वाला जेकर फैन हो जाए तो समझ लें कि जोड़ी अमर है जीवन भर चल जाए हजारों हजार रुपया पुरस्कार हमरा के देनी अजीत हंसन जी और कमलेश देहाती ब्याह जी के जोड़ी के हे नारायण जी विश्व विख्यात जोड़ी बनो चलिए भगवान हितर खान जर से भगवान रहे हेलो कौन बड़ा खमीर माइक आपको परेशान है हमें आजमाने में हम तो सबसे आगे हैं वारे का उठाने में धन्यवाद मसीदे सिकंदर मसीदे सिकंदर चार दिन में बन जाते हैं मसीदे सिकंदर इस पर बहुत कीजिएगा मुन्ना बाबू मसीदे सिकंदर चार दिन में बन जाते हैं मगर अभिषेक तिवारी वाले ना चलिए भगवान जी कमेटी के तरफ से मान ली मगर उम्र बीत जाती है हमसे में शिष्य हमने थोड़ी देर बाकी है